आप भी सोशल मीडिया और इंस्टाग्राम में रील बनाते तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। ये कुछ वीडियो है, पहले तो इस वीडियो को देखिए। अब आप इस वीडियो को देखिए। देखिए कितना ज़्यादा डिफरेंस है दोनों वीडियो में, क्योंकि इसमें साउंड इफेक्ट लगा है। सारा खेल साउंड इफेक्ट का ही होता है। जो भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट होता है, जो भी ट्रेंडिंग बैकग्राउंड म्यूजिक होते हैं, उनको आपको वीडियो में अप्लाई करना होता है, जिसके बाद आपकी वीडियो वायरल होती है। तो दोनों में आप अंतर देख सकते हैं, जिसके बाद आपकी वीडियो भी लेवल अप हो जाएगी और इन्हेंस हो जाएगी। साउंड इफेक्ट के लिए कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर भेजिए साउंड, और मैं आपको साउंड की पूरी लिस्ट दे दूंगा।